अस्सलाम वालेकुम जी। आज पहला दिन है, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये शेड बन रहा है 40 × 16। 40 जो है वो 40 फीट जो है वो इस तरह है, और 16 फीट जो है वो उसकी वाइडनेस है। 16 फीट ये वाइड है। तो बस ये मैंने सोचा कि वीडियो बना के बताऊं कि किस तरह काम हो रहा है। आज फर्स्ट डे है कंस्ट्रक्शन के लिए। जिस तरह आगे कंस्ट्रक्शन होती जाएगी मैं उस तरह वीडियो अपलोड करता रहूँगा, बनाता रहूँगा। ठीक हो गया।